ये 3 ऐसे साउंड इफेक्ट जो आपकी वीडियो को मोर प्रोफेशनल फील करवाते हैं और ज्यादातर लोग इन्हें इग्नोर कर देते हैं। सब लोग सिर्फ म्यूजिक पे ऑब्सेस्ड रहते हैं, लेकिन ये माइक्रो साउंड है एमेच्योर एडिटिंग को प्रो लेवल कंटेंट से अलग बनाता है। फर्स्ट वन इज राइजर। इसे जब यूज करते हैं जब आपके मेन पॉइंट को रिवील करना हो। ये एंटीसिपेशन बिल्ड करता है और ब्रेन को सिग्नल देता है कुछ इंपॉर्टेंट आने वाला है। सेकंड वन आर इम्पैक्ट साउंड। एवरी टेक्स्ट अ पॉप अप, एवरी टेक्स्ट अ ट्रांजिशन, एवरी कट से यूज करते हैं बट कीप स्टेबल। एंड थर्ड वन एम्बिएंट नॉइज। वो हल्का सा बैकग्राउंड प्रेजेंस जो साइलेंस को फिल करता है। ना ये म्यूजिक है ना ये इफेक्ट है, बस एक टेक्सचर है। बिना इसकी वीडियो खाली लगती है। इन सारे साउंड इफेक्ट को लेयर बाय लेयर यूज करके आपकी वीडियो प्रोफेशनल दिखेगी नहीं बल्कि प्रोफेशनल लगेगी। अगर आपको सारे साउंड इफेक्ट चाहिए तो भाई ब्रॉडकास्ट चैनल ज्वाइन कर लेना, उसमें लिंक है सभी साउंड इफेक्ट का।